आपने अपनी इब्तदाई वीडियो में हज़रत मीर मुआविया के बारे में मौक़िफ़ नरम रखा, मगर अब कुछ अरसा से आप खुलकर इन पर अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं। अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे जी, जब मैंने नरम रखा हुआ था मौक़िफ़, हाँ, तो मैंने मतलब आप मुझे अब तौबा भी नहीं करने देंगे। अल्लाह ताला मेरी उन गलतियों से दरगुजर फरमाए कि जब मैंने कबूतर की तरह आंखें बंद की, वाज़े कुरान और अहादीस के होते हुए अगर ऐसे मैंने किया तो अल्लाह मुझे माफ़ करे। हालांकि ऐसा नहीं था, मुझे उस वक्त इतनी चीज़ें क्लियर नहीं थी। हालांकि ऐसा नहीं था, मुझे उस वक्त इतनी चीज़ें क्लियर नहीं थी। हालांकि ऐसा नहीं था, मुझे उस वक्त इतनी चीज़ें क्लियर नहीं थी। आप लोगों को याद है मेरे शुरू के जो क्लिप्स थे वो हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के बारे में मैं खोल के बयान नहीं करता था। उसका ये मतलब नहीं था कि मुझे उस वक्त नहीं पता था कि उन्होंने अपने दौरे मलूकियत के अंदर क्या कुछ किया है उम्मत के साथ। बस मैं उसमें पर्दा डाल देता था। फिर जब हालात साजगार हुए तो मैंने उसको खोलकर बयान कर दिया।